अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अभी को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह एक फ़ीमेल और 5 फीमेल और एक मेल 4 सेल छोड़े सारे, जिस पे को चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और प्योर राजनपुरी हैं, बिल्कुल ओरिजिनल। ये देखें आप, चीज़ें बिल्कुल ओके। ये पहले नंबर पर फीमेल आ रही है, देखें चीज़ बिल्कुल ओके होगी। और ये आ रही है दूसरे नंबर पर, ये चीज़ देखें माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, लंबाई हाइट वेल बिल्कुल ओके। ये देखें माशाल्लाह सारी खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। इसमें 5 फीमेल हैं और एक मेल है, छोड़े वैकल है। और एक ये आ रही है, ये चीज़ें देखें माशाल्लाह बिल्कुल ओके चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह हमारे पास खड़ी हुई हैं। और सारी माशाल्लाह बिल्कुल 4 सेल है, जिस पे एक भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगी। प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं, इसमें एक मेल और बाकी 5 फीमेल है कल। और ये चीज़ें देखें बिल्कुल माशाल्लाह ओके चीज़ें खड़ी हुई हैं, खूबसूरत चीज़ें, अच्छी हाइट में, लंबाई लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। ये देखें, ये माशाल्लाह चीज़ें देखें बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं, अच्छी हाइट में, लंबाई लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। और ये सारी माशाल्लाह 4 सेल है, जिस पे कोई चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। वो जो पीले कलर वाला वो मेल खड़ा वो सामने, और बाकी ये सारी फीमेल है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें खड़ी हुई हैं, ये देखें अच्छी हाइट में माशाल्लाह, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके, बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं। देखें चीज़ें माशाल्लाह बिल्कुल ओके चीज़ें, जिस पे कोई चाहिए इकट्ठे इंशाल्लाह रब्ता करेगा, अच्छे इकट्ठे सौदा करेंगे। और खूबसूरत चीज़ें, और फाइनल प्राइस इनकी 15-15 हज़ार है सबकी माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें, 5 फीमेल और एक मेल। ये चीज़ें देखें बिल्कुल ओके चीज़ें, फाइनल प्राइस आपको 15-15 हज़ार में मिल जाएंगी माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें, ये सारी माशाल्लाह 4 सेल इंस्टम खड़ी हुई हैं। ये चीज़ें हैं कल और तो नहीं, ये माशाल्लाह चीज़ें देखें बिल्कुल ओके चीज़ें खड़ी हुई हैं सारी माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें, जिस पे कोई चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे।